बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी टीवी से हाज़िर हूँ बुर्जों का एनसाइक्लोपीडिया लेकर। आज गुफ्तगू करने जा रहे हैं बुर्ज असद लियो के बारे में। नाज़रीन, बुलंद आहंगी ये होती क्या है और किस तरह से असद में पाई जाती है, आइए देखते हैं। बुर्ज असद ख्वाह आप किसी अशरे में भी पैदा हुए हों, असद लोगों की अक्सरियत बुलंद आहंग होती है। आप लोगों की तवज्जो हासिल करने के लिए कोई सा भी हरबा इस्तेमाल कर सकते हैं। अपनी तमाम हिस्सों से आप भरपूर फ़ायदा उठाते हैं। उम्मीद है कि अब आप ये सवाल नहीं करेंगे कि आपके किरदार से जुमला शमसी बुर्जों वाले क्यों इतने ज़्यादा वाकिफ़ हैं। आपने जो चाहा वो आपको मिल गया। इंशाअल्लाह ताला किसी नई वीडियो के साथ फिर हाज़िर होऊंगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।